ये CPU है जो अपन स्टार्ट करते हैं तो एक बीप की साउंड आ रही है, तुम सुन रहे होंगे। ਤੇ स्क्रीन पर कोई डिस्प्ले नहीं आ रही। इन्होंने आप खोल के चेक करते हैं इसकी की प्रॉब्लम है। मेन प्रॉब्लम इसकी रैम की होंगी है। आप चेक करते हैं इसनूं खोल के जी। CPU नूं ओपन कर लिया है, देखो ये इसकी रैम है ये वाली। आप इसनूं कढ़ के क्लीन करके दोबारे इत्थे इंसर्ट करांगे। इन्हें चंगी तरह क्लीन कर लेना है, या कोई साफ कपड़ा है अपने कोले उस नाल इसनूं क्लीन कर लेना है। ये जो पेन्स ने इसे ये वाले इन्होंने चंगी तरह क्लीन कर लेना है। ये वाले रैम नूं क्लीन कर लिया है जी पूरी चंगी तरह। हुण आपां इसनूं रैम पोर्ट च इंसर्ट करांगे इत्थे वाले। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਦੁਬਾਰੇ ਸਟਾਰਟ ਕਰਕੇ ਦੇਖਾਂਗੇ। ਦੁਬਾਰੇ ਰੀਸਟਾਰਟ ਕੀਤਾ ਜੀ ਇਹਨੂੰ। देखते अपन डिस्प्ले आती है कि नहीं आती। देखो जी प्रॉपरली रीस्टार्ट हो चुका है। इस तरह जे अगर थोड़े भी CPU बीप की साउंड आ रही है तो तुम रैम को क्लीन करके दोबारा इंसर्ट करोगे तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।